घने जंगल में एक ताकतवर भेड़िया रहता था जिसे अपनी शक्ति पर बहुत घमंड था। एक दिन वह शिकार ढूंढ रहा था, तभी एक चतुर लोमड़ी मिली। लोमड़ी ने कहा, अगर तुम मेरी बात मानो, मैं तुम्हें सबसे बड़ा शिकार दिला सकती हूँ। भेड़िया लालच में मान गया। लोमड़ी उसे एक गहरे गड्ढे के पास ले गई और बोली, शिकार अंदर है। जैसे ही भेड़िया हुआ, वह फिसलकर गड्ढे में गिर पड़ा। लोमड़ी हंसते हुए बोली, घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है, और वहां से चली गई।